नमस्कार दोस्तों, ये देखिए फैन का रजिस्टर है कम ज़्यादा करने वाला। ये ज़रा सा हिल गया है, मतलब इसका ये टूट गया है जो दिख रहा है। इसको हम आज जुगाड़ू बनाएंगे दोस्तों। तो हम ये अपना प्लास्टिक का है कुछ इस हिसाब से कट कर लिए हैं, आप लोग भी कर लीजिए। उसके बाद ये अपना है ना, इसमें बता देंगे। ये आराम से फिट हो गया दोस्तों। अब देखिए ये इसमें डाल देते हैं। थोड़ा सा बड़ा हो रहा है तो कट कर लेता हूँ मैं। आई होप को दोस्तों ये अपना फिट हो गया, देख लीजिए। बस इसको यहाँ से ये वाला डाउन करके एडजस्ट करना है, अच्छा से कर लीजिए। हो जा रहा है आराम से। देखिए दोस्तों, इसको अच्छा से चिपका दे रहा हूँ मैं। खासकर यही प्रॉब्लम ज़्यादा आता है इसमें, ये अभी हिल नहीं रहे हैं। ये देखिए दोस्तों, अपना जुगाड़ बन ही गया। अब इसको हम फिट करते हैं। वायर अपना कट हो गया, इसको निकाल के लेते हैं। अब पूरे इसका वो दिखा रहा हूँ मैं, डेमो दिखा दे रहा हूँ कैसा जो वर्क कर रहा है नहीं कर रहा है। दोस्तों मैं सोल्डिंग आयरन से अपने इसको मैं सोल्डिंग कर लेता हूँ वायर को। एक कनेक्शन आपका इधर आएगा, इसमें आएगा एक कनेक्शन। एक कनेक्शन आपका इधर आएगा। चिपक गया, अरे सॉरी। देखिए दोस्तों, मैं फिट कर लिया हूँ। इस तरह से आपको फिट कर लेना है। ये अभी तो काम कर रहा है, देखते हैं, लगा फिट करके देखते हैं वर्क कर रहा है, कर रहा है। ठीक, देखिए दोस्तों फिट हो गया है, अपना वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है देखना पड़ेगा। देखिए दोस्तों वर्क कर रहा है फुल।